ठीक है, ये ज्वेलरी बॉक्स है, ऑर्गेनाइजर व्हाटएवर। इसमें रखने हैं शू। ये है जी, आपने अगर सफ़र में कहीं जाना हो तो अपने जूते गंदे ना हो, इसके लिए आप ये बैग कैरी कर सकते हैं। और यहाँ से हम इसको पकड़ें तो टन जाए। चलो नेक्स्ट देखते हैं। ठीक है, स्लीपिंग मास्क, क्या कहते हैं इसको, बड़ा क्यूट होना चाहिए था बट ये हमने मंगवाई थी मिनी मसाजर, अब ये यूज़ करके पता चलेगा। और ये है जी एक ऑर्गेनाइज़र, इसको मैं बाद में खोलूँगी तो देखती हूँ अंदर से कैसा होता है। वैसे तो लुक्स फाइन, तो मैं पकड़ी। नेक्स्ट देखते हैं। ये मैंने मंगवाई थी सेल्फी रिंग लाइट, देखना पड़ेगा ये किसके साथ है। व्हाट इज ओके, सो ये रीमा की इंग्लिश, जिसकी भी इंग्लिश बोल रही थी। उसके बाद मेरे ये दो हैं, यस मामा साइड। ये मैंने दो मंगवाए थे, वन फॉर माई सेल्फ एंड वन फॉर माई फ्रेंड। सो भी अच्छी लग रहा है मेरे को। खोल के भी देख लेते हैं कि सेम चीज़ आई है या